हमारे विद्यालय प्रेसिडेंट प्रज्वलित मशाल लेकर मैदान के चारों ओर परिक्रमा कर रहे हैं। यह मशाल केवल अग्नि की लौ नहीं, बल्कि हमारे विद्यालय की आशाओं, आदर्शों और सशक्त खेल भावना का जीवन प्रतीक है। जैसे जैसे यह मशाल पूरे मैदान में अपनी उज्जवल रोशनी फैलाती जा रही है, यह हमें परिश्रम, अनुशासन और एकता का अमूल्य संदेश दे रही है। यह क्षण हम सभी के लिए आत्मचिंतन और प्रेरणा का है कि हम सच्चाई, ईमानदारी और सकारात्मक सोच को अपने जीवन का आधार बनाते हुए निरंतर आगे बढ़ें। प्रज्वलित मशाल के साक्षी बनकर हम सभी यह वचन लेते हैं कि खेल के मैदान में हम सदैव ईमानदारी, अनुशासन और टीम भावना को सर्वोपरि रखेंगे। आज की यह ज्योति हमें सिखाती है